हेलो फ्रेंड, मैं डॉक्टर जितेंद्र मोहन वट्टा, जौनपुर। आज हम लोग डॉक्टर विलियम बोरिक के ब्रोमियम ब्रोमम ब्रोमियम ब्रोमियम ब्रोमाइन BROMINE होम्योपैथिक मटेरिया मेडिका के सिम्टम के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। हमारा 700 वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, जिससे कि सारे वीडियो वन बाय वन हर रोग का इलाज के लिए आप बहुत ही आसानी से सारे वीडियो वन बाय वन देख सकते हैं। मोबाइल नंबर 9140482104 9935673744 9365 242424। इस दवा के सर्वाधिक महत्वपूर्ण लक्षण श्वास संस्थान में पाए जाते हैं। श्वास संस्थान में पाए जाते हैं, विशेषतः स्वर यंत्र और हवा। स्वर यंत्र और हवा की नाली में यह औषधि विशेषतः कंठमाला धातु वाले बच्चों के लिए है और जिनकी ग्रंथियां फूली हुई। हितकर है गहवे गोरे रंग वाले कर्णमूल और गले की ग्रंथियां फूली हुई। हितकर है गहवे गोरे रंग वाले कर्णमूल और गले की ग्रंथियां फूली हुई आक्षेपपूर्ण रोगों के आक्रमण की प्रवणता। दाईं ओर की कनपेड़, दम घुटने की अनुभूति, तीक्ष्ण स्राव, पसीना अधिक आए, अत्यधिक दुर्बलता, शरीर को गर्मी अधिक लगने से आए विकार, ग्रंथियों में किसी निजाती वस्तु जैसे रस या पीप के गुप्त रूप से आ जाने की प्रवणता, ग्रंथियों का कड़ा पड़ जाना, परंतु वे प्रायः पकती नहीं हैं। मन या माइंड सिम्टम, भ्रम की बहुत से लोग उसे पीछे से देख रहे हैं और अगर वह घूमेगी तो उनको अवश्य देख सकेगा। झगड़ालू, क्वेरलसम, सिर या हेड, बाएं आधे सिर का दर्द जो झुकने पर बढ़े, विशेषतः दूध पीने के बाद सिर दर्द जो धूप लगने से और तेज़ी से चलने पर बढ़े, तेज सिर दर्द जो आँखों की राह निकले, नदी नाला पार करते समय चक्कर आ जाए, नोज़ या नाक, जुकाम, नाक छिली, ऐसी छरछराहट, दाहिना नथना बंद, नाक की जड़ के दाब, गुदगुदी, कड़कन मानो मकड़ी का जाल हो, नथनों का पंखे की तरह हिलना। लाइकोपोडियम 200 देने से बहुत लाभ होता है। नक्सीर आने से सीना कष्ट कम हो जाता है। गला या थ्रोट, गला जैसे कच्चा हो गया, शाम को खरखरी स्वर भंग हो, निकले तो टॉन्सिल में दर्द हो, टॉन्सिलों की रंगत गहरी लाल, उन पर
रक्त नाड़ियाँ फैली हुई और उभरी हुई नजर आए। सांस ले तो हवा की नाली में सरसराहट हो, अधिक गर्मी लगने से गले में बार बार खराश हो और हल्की हल्की खांसी आए। आमाशय और पेट, एब्डोमेन और स्टमक, जबान से पेट तक जलन, पत्थर ऐसा भारीपन, आमाशय सूल खाने से कम हो, पेट फूलना, दर्दीला बवासीर काले मल के साथ, श्वास या रेस्पिरेटरी काली खांसी कम से कम 10 दिन तक निरंतर व्यवहार करें। सूखी खांसी, खरखरी और छाती की हड्डियों के पीछे जलन युक्त दर्द, आक्षेप पूर्ण खांसी और स्वर यंत्र में कफ घड़घड़ाए, दम घुटे। खरखरी, जब ज्वर चला गया हो तो कूप खांसी के लिए हितकर है। श्वास कष्ट, छाती में अत्यंत ज्वर चला गया हो तो क्रूप खांसी के लिए हितकर है। श्वास कष्ट, छाती में अत्यंत कष्टपूर्ण ऐंठन, छाती का दर्द ऊपर की ओर चले, सांस लेते समय ठंडक लगे, हर बार सांस लेने पर खांसी हो, स्वर यंत्र का डिप्थीरिया, झिल्ली स्वर यंत्र में हर बार सांस लेने पर खांसी हो, सांस लेने में कठिनाई बनती है और ऊपर की ओर चलती है, आक्षेपपूर्ण घुटन, दमा, सांस लेने में कठिनाई बनती है, ऊपर की ओर चलती है, आक्षेपपूर्ण घुटन, दमा, सांस लेने में कठिनाई पड़े। क्लोरम 30 या 200 देने से सांस छोड़ने से आराम मिलता है, रोग बढ़ता। दमे की यह शिकायत समुद्र में जाकर ठीक हो जाती। नाविकों का दमा समुद्र तट या स्थल पर आ जाने पर ठीक हो जाता है। शरीर व्यायाम करने से हृदय का फैल जाना, रस्टाक 200 देने से लाभ होता है। सौत्रिक ब्रोंकाइटिस, अत्यधिक श्वास कृच्छता, सांस की बारीक नालियां जैसे धुएं से भर गई हों। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।